राम रसवाणी हमारे संग सुने राम कहानी। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखे राम। होए सगुन बरसै सुमन, स्वर दुध भी बजाई। विबुध बधू नाचै, मुदित मंजुल मंगल गाई। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखे रामू। तब सगुन होने लगे, देवता लोग दूध भी बजाते हुए फूलों की वर्षा करने लगे और देवताओं की स्त्रियां प्रसन्नता से नाच नाच कर सुंदर मंगल गीत गाने लगी। मांगध सूत बंद नट नांगर, गावै जसोतियो लोके उजागर। जय ध्वनि विमल वेद बरवानी, दसो देश सुनाए सो मंगल सानी। मांगने वाले पुराण की भाट और चतुर नट तीनों लोकों में उजाला करने वाले यश को गाते हैं। सुंदर आनंद से सनी हुई दसों दिशाओं में वेदवाणी सुनाई देती है। बेपोल बाजने बाजन लागे, नभ सुर नगर लोग अनुरागी। बने बराती बरन न जाई, माँ मुदित मन सुख न समाई। अनेक प्रकार के बाजे बजने लगे। आकाश में देवता और नगरवासी मनुष्य प्रसन्न हुए। बारातियों का बखाना नहीं जाता और उस समय की अत्यंत प्रसन्नता का सुख मन में नहीं समाता। गौरवासन तब राय चुहारे, देखत राम भय सुखारे। करन छवर मन गन चीरा, बारे बेलोचन बल के शरीरा। तब पुरवासियों ने राजा को जोहार की और सब रामचंद्र जी को देखकर सुखी हो गए। नेत्रों में जल भरकर मणियों के समूह और वस्त्रों की निछावर देने लगे। आरत कराए मुदित पुर नारी, यार सैने रखे कुंवर वर चारे। शिव का शुभांगे ओहारे ओघारी, देख दुल्हन होए सुखारी। चारों कुमारों को देख स्त्री पुरुष प्रसन्न हो आरती कर प्रसन्न होते। जब पालकियों का उहार उठाकर देखा तो दुल्हनों को देखकर सुखी हो गई। रामा सोमर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखे रामू। यदि यह वेद सबहि देत सुख, आए राज दुलार। मुदित मात परछन करय, बंधु समेत कुमार। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखे राम। इस प्रकार सबको सुख देते हुए राजद्वार पर आए तो माताएं प्रसन्न मन से दुल्हनों सहित राजकुमारों का दर्शन करने लगी। करा है आरती बारंबार, प्रेम प्रमोद गए को पार। भूषण मन पटना न जाति, करन छावर अगन दबाते। बारंबार आरती करती हैं, उस प्रेमानंद को कहकर कौन पार पावेगा। स्त्रियां वस्त्राभूषण और अनेक जाति की मणियां अनेक प्रकार से निछावर करती हैं। बंधु समेत देख सुतचारी, परमानंद मगन मातारी। पुन पुन सिए राम छबु देखी, मुदित सफल जग जीवन लेखी। माताएं चारों पुत्रों को बहुओं से देखकर परमानंद के सुख में मगन है। बारंबार सीता जी और श्री रामचंद्र जी की शोभा देखकर प्रसन्न होती हैं। सखी सिए मौके पन पन चाही, गान करैन जैसो कृत सराही। बरसै सुमन चनय चन देवा, नाचै गावै लावै सेवा। सखियां बारंबार सीता जी के मुख की ओर देखकर अपने पुण्य की सराहना करती हुई गीत गाती हैं। देवता प्रसन्न हो फूल वर्षा क्षण क्षण में अपनी सेवा जनाते हैं। देख मनोहर चारों जोरी,
सादर उपमा सकल ठिठोरे, देत न बना है निपट लगो लागी, एक टक रही रूप अनुरागी। उन मनमोहन चारों जोड़ियों की उपमा खोजते खोजते शारदा चकित होती है, परंतु सारी उपमाएं अत्यंत छोटी लगी तो रूप पर मोहित होकर एक दृश्य से देखती ही रह गईं। सोमर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखे रामू। निगम नित कुल रीत कर, अरग पाउणे देत, बंधु सहित सुत परछ सब, चली लवाय निकेत। सोमर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखे रामू। इस प्रकार माताएं वेद विधि से परिछन और अपने कुल की रीत करके आगे आगे जल गिराती तथा पावड़े बिछाती हुई बहुओं सहित पुत्रों को लिवा कर घर में चली गईं। चार सिंहासन सहज सुहाए, जन मनोजन जे हाथ बनाए, तेने पर कुंवर कुंवरो बैठारे, सादर पाए पुने ते पखारे। फिर जो सहजी शोभायाम चार सिंहासन थे, जिनको की मानो कामदेव ने ही अपने हाथों से बनाया था, उस पर दूल्हा और दुल्हन को बिठाकर फिर आनंद सहित पवित्र पांव धोए। धूप दीप ने वेद वेद वेद, पूजे वर दुल्हन संग लगन निधे, मंगल निधे बारहे बारे आरती कराई, व्यंजन चार चामर सिर डराई। फिर वेद विधान से धूप दीप नैवेद्य करके कल्याण निधि पर दुल्हनों की पूजा कर बारंबार आरती कर मस्तक पर शोभायाम पंखे और चुअर डुलाने लगी। वास्तु अनेक निछावर होई, भरी प्रमोद मात सब सोई, पावा परम तत्व जन जोगी, अमृत लयो जन संतत रोगी। आनंद मगन हो सब माताएं अनेक प्रकार की वस्तुएं निछावर देती हैं और प्रसन्नता से भरी हुई कैसी दिखती हैं कि मानो योगी ने परम तत्व पाया हो या रोगी को अमृत मिल गया हो। जनम रंग जन पार सुपावा, अंधे लोचन लाभ सुहावा, मुँह के बधन जन सादर चाई, मानव समर सोर जय पाए। मानो जन्म के दर्द को पारसमणि और अंधों को भी सुंदर नेत्रों का लाभ हुआ हो, जैसे गूंगे में सरस्वती का निवास हो गया हो या किसी सूर ने विजय पाई हो। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखे रामो। यह सुखते सतकोट गुण, पावै मातो आनंद, भाइयन सहित भी आए घर, आए रग कुल चंद। इन सब सुखों से भी करोड़ गुना अधिक आनंद माताओं को उस समय हुआ जब सब भाइयों सहित श्री रामचंद्र जी विवाह करके घर आ गए। लोक रेत जननी कराई, लोक रेत जननी कराई, बारे दुल्हन सको चाई, मोद विमोदी को विलोक बड़े विनोद, मोद विनोद विलोक बड़े, राम मनाए मुस्काए। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर रखे रामू। माताएं लोक रीति करती जिसे देखकर दूल्हा और दुल्हन सब चाहती थीं। इस बड़े उत्सव के आनंद को देखकर श्री रामचंद्र जी मन ही मन में मुस्कुराते थे। देव पितर पूजे विद की पूजी, सकल बासना जी की, सबय बंद मांगे वरदाना, मैयन सहित राम कल्याणा। देवता और पितरों की भली भांति पूजा की गई, क्योंकि मन की इस सब इच्छा पूरी हुई। उनकी
वंदना कर सबने यही वरदान मांगा कि भाइयों से श्री रामचंद्र जी कल्याण होवे, रामचंद्र जी का कल्याण होवे। अंतर ते सोरे आस सुदे मोदे दे माते अंजर वलोले भूपत रो बोले बराती लीनी जान बसन मन बोसन दीनी। देवता आकाश से आशीर्वाद देते और माताएं अंचलों में भर भर ले रही हैं। राजा दशरथ जी ने बारातियों को बुला उन्हें रथ वस्त्र आभूषण दिए। आयो सपाय राख और राम आए मोदते गए सब ने जो धाम आए। पोरे नर नार सकल पहराए घर घर बाजा लगे बधाए। फिर भी आज्ञा पा श्री रामचंद्र जी को हृदय में धारण कर प्रसन्न हो अपने अपने घर चले गए। नगर के सब स्त्री पुरुषों को पहनावा दिया गया और घर घर में आनंद की बधाई बज रही थी। जाचक जन जाचै जोई सोई जोई प्रमोद तेराओ दे सोई सोई। सेवक सकल भजनिया नाना पूरन किए कदान सनमाना। याचकों ने जो मांगा राजा ने प्रसन्न मन से वही दिया। समस्त सेवकों को तथा अनेक भांति के बाजा बजाने वालों को दान सम्मान से पूर्ण किया गया। सोमवार पावन सोते पावन नामू अपने बस कर राखे रामू। देह आशीष जुहार सब गावा गुण गण गात तब गुरु भूसुर सहित ग्रह गवन कीन नरनाथ। सोमवार पावन सोते पावन नामू अपने बस कर राखे रामू। याचकगण राजा की जुहार कर आशीर्वाद देते हुए उनके गुणों के समूह की गाथा गाते हैं। तब ब्राह्मणों सहित राजा दशरथ जी अपने राजमहल को चले। जो वशिष्ठ अनुशासन दीनी लोक वेद वेद साधर कीनी। भूस्वर वीर देख सब रानी साधर उठी भागे बड़ो जानी। वशिष्ठ जी ने जो आज्ञा दी महाराज ने उन सब वैदिक रीतियों को प्रेम से पूर्ण किया। ब्राह्मणों की भीड़ देख सब रानियां अपना बड़ा भाग जानकर आदर सहित उठी। पाए पखार सकल अनवाए भोजे भांत विधि भूप जवाए। आदर दान प्रेम पर पोसे देते आशीष चले मन तो से। और सबका पांव धो स्नान कराकर पूजा की। फिर भाली भांति राजा ने भोजन कराया। ब्राह्मण प्रसन्नता से आशीर्वाद देते हुए मन से संतुष्ट हो घर चले गए। भाव वेद कीन गाद सुत पूजा नाथ मोह मम धन्य नंदूजा। कीन प्रशंसा भोपत भूरी रान सहित कीन पग धूरी। तब राजा ने विश्वामित्र जी की पूजा कर कहा, हे नाथ मेरे समान दूसरा कोई धन नहीं है। राजा ने प्रशंसा करके रानियों सहित उनकी विचरण धूलि को अपने मस्तक पर चढ़ाया। भीतर भवन दीन वर वासु मन जोग बत रहेंद्र पूरन वासु। पूजे गुरुपद कमल बहोरी कीन विनय और प्रीत न थोरी। फिर उनको अंतःपुर में सुंदर वास स्थान दिया। फिर राजा दशरथ ने वशिष्ठ जी के चरणों की पूजा की और प्रेम से विनती किए तथा मन में थोड़ी प्रीत नहीं बहुत है। सोमवार पावन सुत पावन नामू अपने बस कर राखे रामू। बंदेव समेत कुमार सब रान सहित महिषो। पुन पुन बंदत गुरु चरण वेदेत आशीष मुनीश। सोमवार पवन सुत पावन नामू अपने बस कर राखे राम। इस प्रकार बहुएं से चारों कुमार और रानियों सहित राजा दशरथ ने बारंबार गुरुदेव के चरणों की वंदना की और मुनीश्वर ने आशीर्वाद दिया। विनय कीने और अति अनुरागे सत संपदा राख सब आंगे नेक मांगे मुनि नायक लीना।
आशीर्वाद बहुत बेदो दीना। फिर राजा ने पुत्र और सारी संपदा को उनके आगे रख दिया, अत्यंत प्रेम पूर्वक विनती किया और हृदय में आनंदित अत्यंत प्रसन्न हुए। वशिष्ठ जी ने अपना नेक मांग कर लिया और अनेक आशीर्वाद दिया। और धर राम सिए समेता हरस कीन गुरु गवन निकेता। प्रे प्रबंध सब भूप बुलाई चार भूषण पहराए। पश्चात राम सीता को हृदय में धारण कर हर्षित हो वशिष्ठ जी अपने घर चले गए। तब राजा ने सब ब्राह्मणों की पत्नियों को बुलाकर उनको सुंदर आभूषण और वस्त्र पहनाया। बावर बोलाए सुआसन लीनी रुच विचार पहरावन दीनी। नेगी नेग जोग सब लेई रुच अनुरूप भूप मन देई। फिर सुहागिनियों को बुलाकर उनकी रुचि के अनुसार सबको पहनावा दिया। सबने ही अपना नेक योग लेते और राजाओं के शिरोमणि दशरथ जी सबको रुचि के अनुसार देते थे। प्रिय पावने पोज जे जाते भूपत भली बात सनमान। ने देव देख रघुवीर विवाहो बरस प्रसून प्रशंस छाओ। राजा की यह जितने प्यारे पाहुने आए थे उनका उन्होंने बड़ा सम्मान किया। श्री रामचंद्र जी का विवाह हो गया है। देव देवता फूल वर्षा कर उत्सव करते थे। सोमार पवन सुत पावन नामू अपने बस कर राखे रामू। चले निशान बजाए सोर निज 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 पोर सुख पाई। करते परस पर राम जस प्रेम न हृदय समाई। सोमर पवन सुत पावन नामू अपने बस कर राखे रामू। इस प्रकार देवगढ़ श्री रामचंद्र जी का यश वर्णन करते और नगाड़े बजाते हुए आनंद पूर्वक अपने स्थान को चले गए। वह हर्ष हृदय में नहीं समाता। सब वेद सब समाद नर नाऊ हृदय भर भूरि उछाओ। जय रनवास तहाँ पगुधारे साहित्य बहुत कुंवर निहारे। तब राजा ने सबका सब प्रकार से सम्मान किया और मन में पूरा आनंद भर गया। फिर जहाँ रनवास था वहाँ पधारे और बहुआ सहित कुमारों को देखे। लिए गोद कर गोद मोद समेता। लिए गोद कर मोद समेता। को कैसा कह भयो सुख जेता। बधू सप्रेम गोद बिठारी बार बार ये हरस दुलारे। और सानंद गोद में लिए उस समय जितना सुख हुआ उसे कौन कह सकता है। बहुओं को स्नेह सहित गोद में बिठाए और मन में प्रसन्न हो बारंबार लाड़ प्यार किया। देख समाज मुदित रन बासु सबके और आनंद कियो बासु। कयो भूप जिम भयो विवाहो सोने सोने हरस होत सब काहो। उस समाज को देखकर सारा रनवास आनंद मगन हो गया। फिर जैसे विवाह हुआ दशरथ जी कहने लगे। उसे सुन सुनकर सबके हृदय में हर्ष हो रहा था। जनक राज गुण शील बड़ाई प्रीत रीत संपदा सुहाई। बहु विधि भूप बाट जिम वरुणी रानी सब प्रमोदित मुनि करुणी। सुन करनी राजा जनक के गुणशील स्वभाव प्रीत और संपदा की शोभा को बांट के समान राजा दशरथ ने वर्णन किया। उस कीर्ति को सुनकर सब रानियां प्रसन्न हो गईं। सोमार पवन सुत पावन नामू अपने बस कर राखे रामू। सुता है समेत नहाए नृप बोली विप्र गुरु ज्ञात। भोजन की अनेक विध घटी घरी पंच गई रात। सोमर पवन सुत पावन नामू अपने बस कर रखे रामू। पश्चात राजा दशरथ ने पुत्रों से स्नान किया और अपनी जाति के बड़े लोगों को बुलाकर 5 घड़ी रात गए भोजन किया। लखन सिया राम चंद्र शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। संकट मोचन कृपा निधान जय जय सीताराम। सिया पर रामचंद्र की जय।